अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं जिस जगह को एक्सप्लोर करने जा रहा हूँ वो है पाकिस्तान का एक डीपेस्ट फॉरेस्ट जिसका नाम है शारान फॉरेस्ट। शारान फॉरेस्ट के बारे में मैं आपको मुख्तसर बता दूँ कि ये खैबर पख्तूनख्वा के डिस्ट्रिक्ट मानसेरा के शहर बालाकोट से कोई 30 किलोमीटर आगे कागान वैली की मानशी माउंटेन पर वाक़या है। तो आज हम इस जगह को एक्सप्लोर करेंगे। तो इस सिलसिले में अभी हम लोग बालाकोट शहर में पहुंचे हैं। आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं पाइन व्यू होटल। ये बालाकोट का ये बहुत मशहूर होटल। यहाँ से हम जाएंगे किवाई से आगे पारस, और पारस से हम जीप पे सवार होकर तो ऊपर शारान फॉरेस्ट की तरफ जाएंगे। वो वीडियो अगर आपको आज की पसंद आती है तो आपने इसको लाइक भी करना है और शेयर भी करना है। जी दोस्तों, अब हम लोग बालाकोट से कागान वैली के ये एक मकान पारस में पहुंच चुके हैं। यहाँ से अब हम लोग जीप पे बैठेंगे और जीप से तकरीबन 16 किलोमीटर का रास्ता है शारान फॉरेस्ट तक पहुँचने का। तो आगे क्योंकि काफ़ी ऑफ रोडिंग है तो यहाँ पर 4x4 गाड़ी भी जा सकती है।
दोस्तों फाइनली 1 से 1.5 घंटे के जीप के थका देने वाले सफ़र के बाद हम लोग शारान फॉरेस्ट के मकाम पे पहुंच चुके हैं। और यहाँ तक पहुंचने का रास्ता बहुत दुश्वार गुजार और थका देने वाला रास्ता है। और यहाँ पर सिर्फ एक नेचर लवर और एडवेंचर लवर बंदा ही यहाँ तक आने का रिस्क ले सकता है। यहाँ की आबो हवा, यहाँ का माहौल इतना ज़बरदस्त है, यहाँ पर आकर बंदा अपनी सारी थकन भूल जाता है। तो यहाँ पर कैंपिंग बोर्ड बनाई गई हैं छोटे छोटे, जिनमें 2 बेड वाले भी हैं और 4 बेड वाले भी हैं। टू बेड वाले कैंपिंग बोर्ड का एक रात का जो रेंट है वो 4000 और 4 बेड वाले कैंपिंग बोर्ड का रेंट 7000 है। दोस्तों ये आप देखें, ये 2 बेड का कैंपिंग बोर्ड है। यहाँ पे 2 सिंगल बेड लगाई गई हैं, एक यहाँ पे टेबल है, साथ एक विंडो है, इसके अलावा साथ एक साइड टेबल है और ये एक मिरर भी यहाँ पे लगाया गया है। वो काफ़ी कंफर्टेबल है ये। और ये 2 बेड वाला जो है, इसकी आप बुकिंग करवा सकते हैं 1 नाइट की सिर्फ 4000 रुपये में। जी दोस्तों, यहाँ पे फॉरेस्ट स्टाफ के लिए गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे रेस्ट हाउस भी बनाए गए हैं। ये छोटी सी जगह है, लेकिन इसकी जो मेन अट्रैक्शन है वो है शारान वाटरफॉल, जो अभी आगे चलकर हम आपको दिखाएंगे, जो यहाँ से तकरीबन कोई आधे घंटे के फासले पर है। तो अभी हम जा रहे हैं शारान वाटरफॉल की तरफ, फिर हम वापस यहाँ पर आएंगे। जी दोस्तों, अभी हम लोग शारान वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं और इस वाटरफॉल को देखने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। दोस्तों, हम लोग शारान वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं और हमें बताया गया है कि ये शारान वाटरफॉल तक पहुंचने के लिए तकरीबन आधे घंटे की हाइकिंग है। और ये ट्रैक माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, चीड़ के जंगलात में ये घिरा हुआ है और यहाँ की आबो हवा बहुत अच्छी है, ठंडी हवा चल रही है। दोस्तों, ये ट्रैक किसी किसी जगह पे बहुत ज़्यादा रिस्की भी हो जाता है, आपको बहुत एहतियात के साथ चलना पड़ता है इस पर। अब आप ये देखेंगे बिल्कुल फ्लैट है। दोस्तों, फाइनली हम लोग शारान वाटरफॉल के
बिल्कुल सामने हम लोग पहुँच चुके हैं। यहाँ तक पहुँचने में हमें आधा घंटा लगा और आप लोग देख सकते हैं कितने खूबसूरत वाटरफॉल है। और इस वाटरफॉल का पानी जो है जो नीचे कन्हार रिवर में शामिल हो रहा है। आप लोग देखें। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं यहाँ का व्यू बहुत खूबसूरत व्यू है। यहाँ पानी का शोर और यहाँ की जो नेचुरल लुक है उसकी बात ही हो रहा है, उसको बयान नहीं किया जा सकता। और यहाँ की आबो हवा माइंड ब्लोइंग। जी दोस्तों अब हम लोग शारान वाटरफॉल से वापस हम लोग ऊपर शारान कैंपिंग पॉइंट की तरफ जा रहे हैं। तो हमें नीचे उतरने में तो तकरीबन 30 मिनट लगे थे, लेकिन ऊपर आने में हमें 1 घंटा हमें लग गया है। 1 घंटे की ट्रैकिंग ने हमें निठाल कर दिया है। दोस्तों यहाँ शारान फॉरेस्ट में गवर्नमेंट की तरफ से रेस्ट हाउस भी बनाए गए हैं। इसके अलावा यहाँ पर कैफेटेरिया, डाइनिंग हॉल और टक शॉप भी यहाँ पर बनाई गई हैं। दोस्तों अब हम शारान फॉरेस्ट से वापस नीचे ये पारस की तरफ जा रहे हैं। वहाँ से हम लोग किवाई और किवाई से बालाकोट, बालाकोट से डायरेक्ट इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो।
जिसमें हमने आपको शारान फॉरेस्ट का विज़िट करवाया है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो वाकई में पसंद आए तो उसको लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।